टेलिंग मी कि जो लोग खराटे लेते हैं देयर आर चांसेस हार्ट अटैक होने के ज्यादा चांसेस हैं जस्ट बिकॉज यू आर स्नोरिंग? दैट्स द फर्स्ट साइन। स्नोरिंग एंड मे बी विद स्लीप एपनिया। सो अगर हम स्लीप एपनिया को डिवाइड करें, हम मेजर करते हैं कि कितनी दफा सांस रुका। लेस देन 5 इज नॉर्मल। अब किसी का मैं स्टडी करूं 3-4 आ जाए तो वो लोग घबराते हैं, तो कोई बात नहीं, 5 से कम ठीक है 1 घंटे में, ठीक है, नॉट द होल नाइट। 5 से 15 इज माइल्ड, 15 to 30 इज मॉडरेट, 30 से ज्यादा इज सिवियर। तो अब जो रिसर्च ने बताया है और थाउजेंड्स ऑफ पेशेंट्स का डेटा है, ये लोगों को मॉडरेट और सिवियर है, उनकी चांसेस ऑफ स्ट्रोक, हार्ट अटैक, डिमेंशिया, सडन डेथ आर ऑल हायर।